ऐसे अब बदतमीजी है यार। ओह सॉरी, तुम्हारे पे चला गया क्या? ओह, वो कल कोल्ड ड्रिंक पी ली थी ना इसलिए। इधर करके भी तो छींक सकती हो ना। क्या पागल हो क्या? सारे मुंह पर छींक दिया। पता ही नहीं चला। पता नहीं चला। मेंटल गई। क्या छींची कर रही है? क्या है ये? क्या है ये? इतनी देर से किसको छींक आती है? अच्छी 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 हैं? कौन करता है छींकने? सारी छींक तुम्हें आएगी क्या?